आज दसवीं कक्षा के बच्चों के लिए एक्सपेरिमेंट डे था। तो इनका फर्स्ट चैप्टर है रासायनिक अभिक्रियाएं और समीकरण, केमिकल रिएक्शंस और इक्वेशन। उसी को देखते हुए आज बच्चों को लैब में परफॉर्म करवा रहे हैं हम एक्सपेरिमेंट। जिंक मेटल की रिएक्शन किसके साथ? सल्फ्यूरिक एसिड के साथ। जैसे ही जिंक मेटल सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्ट करेगा बेटा, किस चीज की इवोल्यूशन होगी? वहां से हाइड्रोजन गैस। कौन सी गैस उत्सर्जित होगी वहां से? हाइड्रोजन गैस। अब जैसे आपने ये क्या ली है? परख नली। परख नली को किससे पकड़ा हुआ है? परख नली स्टैंड से, होल्डर से, ठीक है। इसके अंदर हमने किसको डाल दिया? जिंक मेटल। पहले से ही हमने इसके अंदर क्या लिया हुआ है? पानी, ठीक है। ताकि जब हम इसमें सल्फ्यूरिक एसिड डाले तो वो कैसा हो जाए? तनुकृत, यानी कि डाइल्यूट हो जाए, उसकी कंसंट्रेशन कैसी हो जाए? कम। क्लियर है ये चीज? तो हमने फर्स्ट क्या लिया? इसमें जिंक मेटल लिया और पानी लिया।